गाइस वेलकम टू बैक माय चैनल प्रिया एक्टिविटीज। मैं कुछ नए डॉम्स के ब्रश पेन्स लाई हूँ और अगर आपको ये ब्रश पेन्स अच्छे लग रहे हैं तो मैं अभी ओपन कर रही हूँ एंड मुझे काफ़ी मज़ा आ रहा है ओपन करने में। पर देखो बीच में ही सारे पेपर्स बिखर जाते हैं और मेरा काम बेकार हो जाता है। तो मैं खोल रही हूँ, मैंने काफ़ी मेहनत करी और खुल गया क्योंकि इसमें काफ़ी सारी टिपिंग्स थी। और प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड लाइक माई वीडियोस। तो मैं ओपन कर रही हूँ, देखो इसमें पूरे 14 कलर्स आते हैं। अब मैं इसकी प्राइस की बात करूँ तो इसकी प्राइस है 190 रुपीज़। और ये मुझे मतलब ये चलते बहुत स्मूथली है एंड इसकी टिप भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है और सुपर है, अच्छी लग रही है। एंड इसमें मुझे सबसे अच्छा कलर और मुझे एक सबसे अच्छी चीज़ ये भी लगी कि ना इसमें एक टाइप के पेपर्स निकलते हैं 5 और ये इन पेपर्स की प्राइसेस है 30 रुपीज़, मतलब इसी के संग मिलते हैं हमें। एंड मैंने जब इसे खोल कर देखा था तब ये काफ़ी ज़्यादा रफ थे, मतलब ड्राइंग के लिए बहुत ज़्यादा मस्त थे। तो अब मैं यूज़ कर रही हूँ। मैंने ज़्यादा फास्ट इसलिए कर दिया है क्योंकि अगर मुझे यूज़ करना था और ऐसे वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती तो मैंने इसलिए इसे लंबा कर दिया था। तो देखो यार सारे कलर कितने ब्राइट है एंड मुझे सबसे अच्छा मेटेलिक कलर लगा जो सिल्वर था। मतलब वो हर जैसे हमने कुछ लिखा है और उसे मेटेलिक शेड या मेटेलिक करना है तो। और मेरे जो इसमें है थोड़ी सी खराबी सी है, मतलब कि मेरे कैमरे में, सो इसलिए आपको थोड़ा सा अच्छे से दिखता नहीं है। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय। Please subscribe my channel and like my videos.